we are going to see this very important chapter or branch of physics, which is known as current electricity. But in that we write as first chapter as electric resistance and Ohm's law, right? So before going to electrical resistance, let me know, we have studied in electrostatic what is electric charge. Because see, in case of electrostatics, the two types of charges can be produced, right? Which are these two charges? Positive and negative. And we are saying electrostatics means the electric field produced by static charges, stable charges, not moving. But here now, in current electricity, the charges are moving, charges are in motion. And while teaching electrostatics, I told you, when the charges are at rest, they only produce electric field, static electric field. But whenever the charge comes in motion, then it produces electric field as well as magnetic field. Both fields are produced. Now here we talk about moving charges, right? Suppose in electrostatics we have studied the substance is divided in two parts, that is conductor and insulator. Am I right? Conductor is a good conductor of electricity, whereas insulator is a bad conductor of electricity. Why the conductor is good conductor of electricity? Because it contains large number of free electrons, and these free electrons are utilized for the conduction of electricity. Meaning point. Now initially, if you take a metal wire, suppose it is a metal wire. Now naturally it is a good conductor of electricity, being a metal, and in this metal wire there are large number of free electrons, and all these free electrons, they are moving at random in all possible direction, and the average velocity of all these electrons is about the random velocity, you can say. All these electrons are randomly oriented, no? In all possible direction with a random velocity. Remember, random velocity of the electrons is equal to 10 raised to the power 4 meter per second. ये MCQ में पूछा है, do not forget, very important. The random velocity of the electron is 10 raised to the power 4, right? But if you take the area of cross section of this conductor, and if you count the number of electron crossing this area on the either side, means on the left side and right side, you will find that same number of electrons are crossing this area on either side. That means number of electron crossing this area towards right and number of electron crossing this area towards left are equal, and therefore net flow of charge is zero. Isme current zero hota hai. Simple example main aapko deta hu. Ye classroom hai, classroom mein abhi strength hai suppose 20, right? अभी सपोज बाहर से 4 स्टूडेंट अंदर आ गए, एम आई राइट, और 4 स्टूडेंट बाहर चले गए. क्लास के स्ट्रेंथ में कुछ फर्क हुआ क्या? नहीं, क्योंकि जितने अंदर आए उतने ही बाहर गए, क्लास का स्ट्रेंथ सेम रहेगा. वैसे ही एक, इफ यू कंसिडर वन क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ द कंडक्टर एंड इफ यू काउंट द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्रॉसिंग दिस एरिया टुवर्ड्स लेफ्ट एंड राइट, दे आर इक्वल. सो देर इज नो नेट फ्लो इन वन डायरेक्शन, यानी कोई भी इलेक्ट्रॉन एक डायरेक्शन में फ्लो नहीं हो रहा है, राइट? इसलिए यहाँ पे नेट फ्लो ऑफ चार्ज इज जीरो इन
either direction. Net block charge is zero in either direction. याद रहेगा दर और आपको पता है. Now I come to the first physical quantity which are related with electrical resistance and Ohm's law is electric current. हाँ ये लिखो जरा सा electric current I. Right. Now see here. Now here, suppose if I apply a sail across it. Suppose this point of the conductor is A, this point of the conductor is B, right? And I connect a positive terminal of the sail to point A and negative terminal of the sail to point B. Now you know that suppose the voltage of this sail or EMF of this sail is, for example, 1.5 volt. It means that the potential at positive terminal is 1.5 volt and potential at negative terminal is zero. For flow of current, what is necessary? One point must be at higher potential and second point must be at lower potential, then only current flows. ये basic idea है. देखो एक water tank, दो water tanks है suppose. अगर दो water tanks same height पे रखते हैं तो जरा मुझे बोलो current flow, water का current flow होगा क्या? ये water किधर से किधर flow होगा? First tank to right या second tank to first tank? बिल्कुल flow नहीं होगा क्योंकि दोनों same height पे हैं. पर सपोज हमने टैंक के हाइट में डिफरेंस क्रिएट कर दिया, एक टैंक हाई हाइट पे रखा और एक टैंक लो हाइट पे रखा. अभी बोलो करंट, वाटर का करंट किधर से किधर फ्लो जाए? हाई टू लो हो जाएंगे. लो टू हाई जाएगा क्या? नहीं जाएगा ना. हमेशा वाटर कैसे फ्लो होता है? हाई हाइट टू लो हाइट. सेम रूल इज एप्लीकेबल हियर. करंट एवर फ्लोज फ्रॉम अ पॉइंट एट हायर पोटेंशियल टू अ पॉइंट एट लोअर पोटेंशियल. इसीलिए देखो ये बैटरी में पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट किया हमने. ये पॉजिटिव पोटेंशियल, पॉजिटिव टर्मिनल का पोटेंशियल 1.5 वोल्ट है और ऑलमोस्ट नेगेटिव का जीरो होता है. दिस पॉजिटिव टर्मिनल इज कनेक्टेड टू पॉइंट ए, देयरफॉर पोटेंशियल एट पॉइंट ए इज 1.5. नेगेटिव टर्मिनल इज कनेक्टेड टू पॉइंट बी, तो इट्स पोटेंशियल इज जीरो. नाउ दिस पॉइंट ए इज एट हायर पोटेंशियल, पॉइंट ए बी इज एट लोअर पोटेंशियल. बिकॉज ऑफ दिस इलेक्ट्रिक फील्ड इज सेटअप. ये तो इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप होता है एंड इलेक्ट्रॉन्स आर ड्रिफ्टेड अगेंस्ट द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी. नाउ सी इनिशियली बिफोर एप्लीकेशन ऑफ द सेल, बिफोर एप्लीकेशन ऑफ द पोटेंशियल डिफरेंस, ऑल द इलेक्ट्रॉन्स आर रैंडमली ओरिएंटेड विद वेलोसिटी 10^4 मीटर पर सेकंड. बट नाउ द इलेक्ट्रॉन्स आर नॉट फ्री, they are forcefully pulled against the direction of electric intensity in one direction. All the electrons are pulled or dragged, all the electrons are dragged against the direction of electric intensity, and therefore the velocity with which the electrons are dragged called dragging velocity. Getting my point? All right. Or drifted velocity. You know, drag or drift का मतलब एक ही होता है. That means ये जो electrons they are moving at random, no? इनको खींचा जाता है, drift किया जाता है against the direction of electric intensity. मतलब electrons always move from negative to positive. भूलना नहीं हो. The electron current. देखो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ. This electron current है. This is electron current. Electron current is from negative to positive. The electrons are drifted. Electrons are drifted against the direction of electricity. Therefore, this velocity is called drift velocity. Iska jo velocity hai na, isko hum drift velocity bolte hai. Drift velocity. Aur drift velocity hamesha hota hai of the order of 10^-4 meter per second. Try to understand. देखो फ्री वेलोसिटी 10^4 है,
पर ये वेलोसिटी है 10^-4 क्योंकि वो जबरदस्ती खींचा जा रहा है अगेंस्ट द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी एंड देन इलेक्ट्रॉन फ्लोज फ्रॉम नेगेटिव टू पॉजिटिव बट द डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट ये देखो डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल यहाँ पे आई राइट हियर कन्वेंशनल करंट ओके डायरेक्शन कन्वेंशनल करंट मीन्स वॉट कन्वेंशनल करंट मीन्स द डायरेक्शन इन विच होल अपीयर्स टू मूव मैंने आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ाने के बाद ये चैप्टर क्यों पढ़ा रहा हूँ आपको समझ में आएगा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का बेसिक याद करो दो टाइप के चार्जेस प्रोड्यूस होते हैं कैसे होते हैं बाय फ्रिक्शन और बाय इंडक्शन हमने ग्लास रॉड रब किया सिल्क के साथ तो होता क्या है कि ग्लास रॉड पर के इलेक्ट्रॉन सिल्क पर चले जाते हैं तो जहाँ पे पहले इलेक्ट्रॉन्स थे वहाँ पे होल बन गए ना मैंने बोला था आपको होल बनता है होल यानी वैकेंसी और ये होल को हम बोलते हैं पॉजिटिव चार्ज होल को क्या बोलते हैं होल का मतलब होता है डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब वहाँ पे इलेक्ट्रॉन था कहीं और चला गया तो वहाँ पे होल बन गया ना तो वो होल एक्ट्स लाइक पॉजिटिव चार्ज एक्चुअली इलेक्ट्रॉन मूव होता है इधर इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव होता है फ्रॉम नेगेटिव टू पॉजिटिव पर हमको ऐसे लगता है कि होल मूव हो रहा है पॉजिटिव टू नेगेटिव जैसे मैंने आपको एग्जांपल भी दिया था देखो याद करो जरा अगर आप बस में बैठे हो राइट और बस जा रहा है स्पीड से और आपने बाहर देखा बस के बाहर देखा तो बाहर की हर चीज़ पीछे जाती हुई नजर आएगी एवरीथिंग इज रनिंग बिहाइंड वो अपनी जगह पे वो मूव नहीं हो रहा है मूव आप हो रहा है मतलब यू यानी इलेक्ट्रॉन आप यानी इलेक्ट्रॉन और बाहर वाली चीज़ें क्या है होल है होल वो मूव होता है क्या नहीं आप स्पीड में जा रहे हैं इसलिए आपको लग रहा है कि वो पीछे मूव हो रहा है वैसे ही यहाँ पे होता है देखो इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव होता है राइट मतलब क्या होता है यहाँ पे होल है हाँ तो यहाँ का इलेक्ट्रॉन इधर जंप किया तो इधर होल बन जाता है फिर इधर का इलेक्ट्रॉन इधर जंप किया तो इधर होल मतलब होल ऐसे जाता है और इलेक्ट्रॉन आगे आगे जंप होता है ना तो इलेक्ट्रॉन आगे जाता है तो एक्चुअली में इलेक्ट्रॉन मूव होता है होल मूव नहीं होता है पर ऐसे लगता है कि होल मूव हो रहा है बैकवर्ड डायरेक्शन में है ना जैसे हम बस में से जा रहे तो बाहर की हर चीज़ पीछे जाती हुई नजर आती है पर वो पीछे नहीं जा रही आप आगे जा रहे इसलिए ऐसा फील हो रहा है कि वो पीछे जा रहा है मतलब यू मीन्स इलेक्ट्रॉन और वो जो चीज़ें पीछे जा रही वो है होल तो हमेशा याद रखो डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट मीन्स इट इज़ द करंट इन विच होल अपीयर्स टू मूव ऐसे लगता है होल पॉजिटिव टू नेगेटिव जा रहा है सो दैट इज द डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट और हमेशा डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट ही लिया जाता है एग्जाम में इलेक्ट्रॉन करंट नहीं लेते हैं डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट इज ऑलवेज फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव नहीं अभी यहाँ पे देखो इसमें करंट फ्लो हो रहा है कि नहीं हो रहा है कैसे पता चलेगा इसके अक्रॉस कनेक्ट मिलीमीटर और एमीटर इन सीरीज विद द कंडक्टर जैसे आप मिलीमीटर या एमीटर सीरीज में कनेक्ट करते हो करंट बताएगा करंट बता रहा है मतलब क्या है देयर इज अ फ्लो ऑफ चार्ज फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज देयर इज अ फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज पर यूनिट टाइम एंड देयरफॉर नाउ दिस कंस्टिट्यूट एन इलेक्ट्रिक करंट व्हेन द इलेक्ट्रॉन्स आर ड्रिफ्टेड अगेंस्ट द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड देन देयर इज अ करंट सेटअप एंड दैट करंट सेटअप इज कॉल्ड कन्वेंशनल करंट एंड दैट कन्वेंशनल करंट इज डिफाइंड एज द फ्लो ऑफ चार्ज डेफिनेशन लिखो द फ्लो ऑफ चार्ज पर यूनिट टाइम फ्लो ऑफ चार्ज पर यूनिट टाइम ये एक डेफिनेशन है उसका करंट का डेफिनेशन और एक दूसरा डेफिनेशन देता हूं और रेट ऑफ फ्लो ऑफ चार्ज विथ रिस्पेक्ट टू टाइम इन शॉर्ट आई राइट डब्ल्यू आर टी रेट ऑफ फ्लो ऑफ चार्ज विथ रिस्पेक्ट टू टाइम राइट वो ऐसा लिखते देखो करंट ये बेसिक फॉर्मूला है करंट आई इज इक्वल टू चार्ज अपॉन टाइम एंड दिस करंट इज dQ/dt हैव यू स्टडीड डेरिवेटिव इन मैथमेटिक्स थोड़ा डेरिवेटिव हो गया नहीं हो गया हाँ थोड़ा याद रखो और याद रखो हमने ऑलरेडी हम कर चुके हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में स्मॉल क्वांटिटी हम कैसा कंसिडर करते हैं फिजिक्स में डिस्प्लेसमेंट है dx स्मॉल चार्ज dQ स्मॉल वर्क डन dW और टोटल निकालना है तो क्या करते हैं इंटीग्रेट वही सेम ही है सेम जब भी आप करंट निकालते हो ना जैसे
अल्टरनेटिंग सर्किट्स पढ़ना है या इलेक्ट्रोमैटिक इंडक्शन पढ़ना है, वहाँ पे ये करंट का ये फॉर्मूला यूज करते हैं dQ/dt, और उस पर से हम चार्ज क्यू निकालते हैं I into dt, ये स्मॉल चार्ज हो गया, टोटल चार्ज निकालने के लिए इंटीग्रेट करते हैं। तो जहाँ पे भी चार्ज वेरी होता है ना, चार्ज वेरी होता है, एक कॉन्स्टेंट चार्ज फ्लो हो रहा है तो ठीक है, पर चार्ज अगर वेरी हो रहा है तो करंट प्रोड्यूस होता है dQ/dt। सिंपल बेसिक फॉर्मूला होता है चार्ज अपॉन टाइम, और दूसरा फॉर्मूला होता है dQ/dt प्रोनाउंस लाइक दिस, रेट ऑफ चेंज ऑफ रेट ऑफ फ्लो ऑफ चार्ज विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, राइट, और रेट ऑफ चेंज ऑफ चार्ज विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, एंड देन इसका यूनिट आई राइट इट हियर, यस हेलो, हाँ यूनिट इज चार्ज, करंट आई इज इक्वल टू चार्ज इज क्यू अपॉन टी, चार्ज इज मेजर्ड इन कूलम एंड टाइम इन सेकंड, कूलम पर सेकंड, और इन शॉर्ट वी से एम्पियर इज द यूनिट, एम्पियर ए, राइट इन शॉर्ट ए, राइट, दिस इज द यूनिट ऑफ SI यूनिट ऑफ करंट, एंड स्मॉलर यूनिट्स ऑफ करंट वी नो इट, व्हाट आर द स्मॉलर यूनिट्स ऑफ करंट, करंट मीन्स फ्लो ऑफ चार्ज, स्मॉलर यूनिट्स, ये आपको सब आना चाहिए, वन मिली एम्पियर, वी राइट वन मिली एम्पियर, एम स्टैंड फॉर मिली, वन मिली एम्पियर इज कन्वर्टेड इन टू एम्पियर बाय मल्टीप्लाइंग 10^-3, this is the conversion factor, do not forget, while solving example we need this conversion factor, and most commonly used another smaller unit of current is 1 microampere, 1 microampere into ampere, dekho micro, see the letter for micro, it is like this 10^-6, mostly ye use hota hai microampere, do not forget this, okay, is a unit of current. And one more thing you remember, that even though we say the current is flowing from positive to negative, direction is from positive to negative, here we say, I say the hole appears to move, I am saying, try to understand, it's not moving, aisa lagta hai move ho raha hai par move hota nahi hai, aur isiliye one thing you must know that the electric current is a scalar quantity, not a vector quantity. Electric current is a scalar quantity. Electric current is a scalar quantity. Do not forget. Electric current is a scalar quantity. Okay. So this is about the basic thing. Again, I revise it in short. Okay. In current electricity, we consider the flow of charge. Charges are now flowing. Okay. Where they can flow? They can flow only in metals, because metals are good conductors of electricity. They are good conductors of electricity. Right? Insulator, electron cannot flow because all these electrons are very, very strongly bound with the nucleus. They are not free at all. Even though if you apply the electric field across it, only they can separate, but they cannot move. Therefore, in insulator, there is no electric current, only conductor electric current. Now, we consider one conductor in which there are large number of free electrons, which is utilized for the conduction of electricity. And these free electrons are randomly oriented with a random velocity 10^4 meter per second. Now, if you consider small cross-section area of that, number of charges flowing on either side, on left side and right side are equal, therefore there is net flow of charge in one direction is zero, net flow of charge in one direction is zero, and therefore there is no electric current flows through a conductor. Now, to flow the electric current through a conductor, we have to apply a cell or battery to create a potential difference. जब तक potential difference, इसके across battery नहीं लगाते तो क्या होता है, इस पॉइंट का पोटेंशियल और इस पॉइंट का पोटेंशियल इक्वल हो जाता है, दोनों पॉइंट का पोटेंशियल इक्वी पोटेंशियल, हमने इक्वी पोटेंशियल सरफेस पढ़ा है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, इक्वी पोटेंशियल सरफेस यानी सब पॉइंट का पोटेंशियल सेम होता है,
इधर का भी पोटेंशियल सेम, इधर का भी पोटेंशियल सेम, तो पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हो गया। पोटेंशियल डिफरेंस जीरो, नो करंट फ्लोस। जितना हाई पोटेंशियल डिफरेंस होगा, एक पॉइंट का पोटेंशियल हाई, दूसरे पॉइंट का पोटेंशियल लो, तभी करंट फ्लो हो जाएगा। जैसे मैंने तुमको एग्जांपल दिया टैंक का, वाटर टैंक, वाटर टैंक का अगर आप हाइट डिफरेंस मेंटेन करोगे तो ही करंट फ्लो होगा। इक्वल हाइट पे रखोगे वाटर फ्लो होगा नहीं। तो इसीलिए एक पॉइंट हाई पोटेंशियल पे कर दिया, एक पॉइंट लो पोटेंशियल पे कर दिया। अब ये बैटरी क्या करता है, बैटरी सप्लाइज एनर्जी टू द इलेक्ट्रॉन्स विच आर रैंडमली ओरिएंटेड एंड दैट बैटरी स्पेंड इट्स ओन एनर्जी टू ड्रैग दीज रैंडमली ओरिएंटेड इलेक्ट्रॉन इन वन डायरेक्शन, टू ड्रिफ्ट ऑल दीज रैंडमली ओरिएंटेड इलेक्ट्रॉन्स इन वन डायरेक्शन विथ अ वेलोसिटी कॉल्ड ड्रिफ्ट वेलोसिटी। ड्रिफ्ट वेलोसिटी इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10^-4। याद रखो रैंडम वेलोसिटी 10^+4 है और ये 10^-4 है, मतलब कितना कम वेलोसिटी है। देखो they are drifted against the direction of electric field। ये MCQ में कई बार पूछे आपको एंट्रेंस में, जरा बेसिक याद रखो। देखो जरा इधर ध्यान दो, जरा ये इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी है और ये डायरेक्शन ऑफ करंट है, डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट। इनके बीच का ये दोनों पैरेलल है कि नहीं, एंगल क्या होगा बोलो, पैरेलल लाइन के बीच का एंगल क्या होता है, जीरो। तो इसमें करंट और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच का फेज डिफरेंस जीरो होता है। फेज डिफरेंस क्या होता है, जीरो, बिकॉज दे आर पैरेलल टू ईच अदर। ये एमसीक्यू में पूछा है। अच्छा दूसरा बोलो, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रॉन करंट एंड इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी, बोलो कैसा है, सेम डायरेक्शन में है अपोजिट में है। डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन करंट, इलेक्ट्रिक करंट नहीं बोल रहा हूँ, इलेक्ट्रॉन करंट इज फ्रॉम नेगेटिव टू पॉजिटिव एंड डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी पॉजिटिव टू नेगेटिव, अपोजिट और सेम, अपोजिट डायरेक्शन। इलेक्ट्रॉन करंट एंड इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी आर अपोजिटली डायरेक्टेड। डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट एंड इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी आर इन द सेम डायरेक्शन। ओके ओके, ये याद रखो, बेसिक चीजें पूछते हैं। उसके बाद व्हाट इज ड्रिफ्ट वेलोसिटी, ड्रिफ्ट वेलोसिटी का एक डेफिनेशन जरा लिखो। ड्रिफ्ट वेलोसिटी इट इज रिटन एज वीडी। ड्रिफ्ट वेलोसिटी इज वीडी, the velocity with which electrons are drifted, right, the velocity with which electrons are drifted against the direction of electric field, against the direction of electric field is called drift velocity VD. Okay, and simple basic formula for drift velocity is equal to, simple basic formula we have studied in 10th, 11th, right? Distance upon time. Distance is nothing but length of the conductor divided by time is T. Length upon time. Do not forget this. Okay. Now let us shift over to the new point. One more new point is, remember what is electron current density? Current density. Current density, it is a vector quantity J bar. Just like you know, in case of a substance, density means mass upon volume, mass gathered per unit volume.
खाली इसमें थोड़ा चेंज करना है, मास के बजाय करंट। अभी जरा सा ध्यान दो कि अगर एक एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हमने ऐसे लिया कंडक्टर का, राइट, अभी ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये आपका करंट है, राइट, ये पॉजिटिव है, इधर निगेटिव है, ऐसे फ्लो रहा है। डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट इज लाइक दिस, नो, बराबर है, डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट इज लाइक दिस, ओके। और वही सेम एरिया लेता हूँ, ये देखो सेम एरिया, ओके, एरिया इज सेम, ओके। नाउ सी, दीज आर द इलेक्ट्रिक करंट्स, राइट, फ्लो ऑफ चार्ज, नंबर ऑफ चार्जेस फ्लोइंग पर यूनिट टाइम, एंड हियर द नंबर ऑफ चार्जेस फ्लोइंग पर यूनिट टाइम, वेयर द नंबर ऑफ मोर नंबर ऑफ चार्जेस आर फ्लोइंग पर यूनिट टाइम, इन फर्स्ट एरिया और सेकेंड, इन फर्स्ट, सी, नंबर ऑफ चार्जेस फ्लोइंग पर यूनिट एरिया आर मोर हियर, दैट मीन्स हियर करंट फ्लोइंग इज मोर, हियर करंट फ्लोइंग इज लेस। सो इफ द करंट फ्लोइंग थ्रू दिस एरिया इज मोर एंड करंट फ्लोइंग थ्रू दिस एरिया इज लेस, एंड देयरफॉर नंबर ऑफ चार्जेस फ्लोइंग पर यूनिट एरिया, नंबर ऑफ चार्जेस फ्लोइंग पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम, दैट इज कॉल्ड करंट डेंसिटी, करंट डेंसिटी। मतलब जितना एक यूनिट एरिया में से जितना ज्यादा चार्ज फ्लो हो जाएगा पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम, दैट इज कॉल्ड करंट डेंसिटी। एंड देयरफॉर करंट डेंसिटी का डेफिनेशन लिखता हूं, द इलेक्ट्रिक करंट, द इलेक्ट्रिक करंट फ्लोइंग, द इलेक्ट्रिक करंट फ्लोइंग थ्रू द कंडक्टर, इलेक्ट्रिक करंट फ्लोइंग थ्रू द कंडक्टर पर यूनिट एरिया, पर यूनिट एरिया ऑफ द कंडक्टर, पर यूनिट एरिया ऑफ द, पर यूनिट एरिया ऑफ द कंडक्टर इज कॉल्ड करंट डेंसिटी। करंट डेंसिटी वेक्टर क्वांटिटी है, पर करंट डेंसिटी इट इज गिवन बाय जे इज इक्वल टू आई अपॉन ए, करंट फ्लोइंग पर यूनिट एरिया। अब इसका ऐसा यूनिट बोलो, ऐसा, ये सब पूछते हैं एग्जाम में, इज वेरी इंपॉर्टेंट इन एग्जामिनेशन, राइट। करंट इज मेजर्ड इन एम्पियर, एरिया इन मीटर स्क्वायर, एरिया इन मीटर स्क्वायर, और यू कैन राइट लाइक दिस, एम्पियर इनटू मीटर स्क्वायर, ओके। नाउ कम टू द डायमेंशंस, व्हाट आर द डायमेंशंस, डायमेंशंस, यू नो हाउ कैन वी राइट डायमेंशंस, व्हेनेवर देयर इज अ करंट वी राइट लाइक दिस, MLTA, रिमेंबर दिस MLTA, दिस वर्डिंग यू रिमेंबर इट, व्हेनेवर देयर इज अ करंट इन द डायमेंशन, A for ampere, M for mass, L for length, T for time. Now here in this formula, is there any mass? No mass. Therefore, power of mass is raised by zero. Here we see meter square, meter raised to minus 2. Therefore, I write L raised to minus 2. L raised to minus 2. There is no time here. No time is power of, time is raised by zero. And there is only one ampere here. Therefore, power of ampere is 1. So dimensions are M0, L raised to minus 2, T0, A raised to 1. You understood this? What is conductor? What is electric charge? What is drift velocity? What is random velocity? Ye sab basic hai. Current electricity ka ye basic hai. Right? Okay. Abhi hum chalte hai. Next point hai. Mechanism of flow of charge. राइट, फिर कहा, ये तो सब मैंने एक्सप्लेन किया। हाँ, मीन फ्री पाथ एक नया पॉइंट है। हाँ, प्लीज पे अटेंशन, डोंट टॉक, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, मीन फ्री पाथ एंड रिलैक्सेशन टाइम, mean free path and relaxation time,
you again we consider a conductor, a metal conductor in which there are large number of free electrons, and all these large number of free electrons, they are moving at random, they are randomly oriented in all possible direction with random velocity 10 raised to the power 4 meter per second. ठीक है, इसको फ्री पाथ क्यों बोल रहे हैं? बिकॉज इलेक्ट्रॉन फ्रीली मूव हो रहे हैं, इसलिए फ्री पाथ, राइट? अभी सपोज फॉर एग्जाम्पल आई टेक वन इलेक्ट्रॉन लाइक दिस हियर, सपोज दिस इलेक्ट्रॉन इज मूविंग ऑन दिस साइड, सो दिस इज द फर्स्ट इलेक्ट्रॉन, इट विल कोलाइड विथ सेकेंड इलेक्ट्रॉन, इट विल कोलाइड विथ सेकेंड इलेक्ट्रॉन, नो दिस इज द फर्स्ट कोलिजन, एंड डिस्टेंस ट्रेवल्ड इन वन कोलिजन इज से एक्स वन. After first collision, this first electron comes on this side and collides with the third electron, and collides with the third electron. It travels again a distance x2, getting a point. So therefore, the average distance traveled, average distance traveled by an electron. Average distance traveled by an electron in two successive collisions is given by lambda is equal to x1 plus x2 divided by 2. दो कोलिजन हो गए, बराबर है. पहले कोलिजन में उसने x1 डिस्टेंस ट्रैवल किया, सेकंड कोलिजन में x2 डिस्टेंस ट्रैवल किया, तो दो कोलिजन हो गए, तो एवरेज डिस्टेंस क्या आ गया? x1 प्लस x2 अपॉन 2, एंड दिस एवरेज डिस्टेंस इज कॉल्ड मीन फ्री पाथ. दिस इज कॉल्ड मीन फ्री पाथ. ओके, अभी प्रॉपर डेफिनेशन लिखता हूं. डेफिनेशन आपको पूछा जाता है. Definition: the average distance yani mean, average ka matlab hi mean hota hai, the average distance traveled by an electron, average distance traveled by an electron during two successive collisions, average distance traveled by the electron during two successive collisions with the neighboring electrons is called mean free path. और ये mean free path लैम्ब्डा से, ये तो एक सिंपल बेसिक फॉर्मूला हो गया x1 plus x2 divided by 2, पर ये फॉर्मूला सही नहीं है, दूसरा फॉर्मूला है इन टर्म्स ऑफ एवरेज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एंड डेंसिटी एंड मास, वो फॉर्मूला जरा सा अलग है. तो याद रखो मीन फ्री पाथ का ये डेफिनेशन है, राइट? डेफिनेशन लिखा आपने, हाँ, फॉर्मूला नोट डाउन, दिस फॉर्मूला, राइट? व्हेन यू कनेक्ट अ सेल अक्रॉस इट और बैटरी अक्रॉस इट, मीनिंग अ पॉइंट, तो करंट स्टार्ट फ्लोइंग थ्रू दिस कंडक्टर, गेटिंग अ पॉइंट, बिकॉज वोल्टेज इज डेवलप, राइट? सो हियर वी हैव टू फाइंड आउट द इलेक्ट्रॉन्स आर ड्रिफ्टेड ना अगेंस्ट द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, दैट मीन्स दे आर फोर्सफुली पुल्ड इन वन डायरेक्शन, सो नेचुरली फोर्स एक्टिंग ऑन देम वी हैव टू फाइंड आउट. नाउ द फोर्स एक्टिंग on the electrons, force acting on the electrons
which are drifted against, which are drifted against the direction of, against the direction of electric field. E is given by, देखो सिंपल बेसिक फॉर्मूला, फोर्स का होता है मास इनटू एक्सेलरेशन, बराबर है। मुझे निकालना है एक्सेलरेशन निकालना है, राइट। तो व्हाट विल बी एक्सेलरेशन हियर, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू एफ अपॉन एम, फोर्स अपॉन मास। Now I want to convert this formula in terms of electric intensity. Basically, aap karo fir. How can I bring E here? But what is E here? Electric intensity ka basic formula yaad karo. Force divided by charge Q, F upon Q, basic formula hai. और ये Q के जगह पे आप डालोगे E, समझे? हमने बेसिक फॉर्मूला कैसा पढ़ा है, इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी का फोर्स अपॉन चार्ज, बट यहाँ पे इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहा है, बराबर है? तो चार्ज Q की जगह पे E आएगा, E इलेक्ट्रॉन है ना। तो देखो अभी ये E का फॉर्म कैपिटल E हो गया, F अपॉन E, F क्या हो जाएगा बोलो, इसको मैं इक्वेशन वन बोलता हूँ। वॉट विल बी F, स्मॉल ई इंटू कैपिटल ई, समझ में आ रहा है क्या? देखो ये ई ऊपर चला गया, ई ऊपर चला गया तो फोर्स का फॉर्मूला आ गया स्मॉल ई इंटू कैपिटल ई। अब यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो तो एक्सेलरेशन क्या आएगा, एक्सेलरेशन आएगा स्मॉल ई इंटू कैपिटल ई डिवाइडेड बाय एम। ये फॉर्मूला याद रखो, ये सब एंट्रेंस एग्जाम में पूछते हैं, acceleration of the drifted electrons, acceleration of the drifted electron. अभी इसका मुझे drift velocity निकालने का है, तो acceleration का simple basic formula क्या आता है, इधर ध्यान दो, acceleration is equal to vd upon t, acceleration means velocity upon time, but velocity is nothing but a drift velocity, am I right? तो drift velocity is vd divided by time is t, यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो तो तुम्हारा ये आएगा VD अपॉन T इज इक्वल टू स्मॉल E इंटू कैपिटल E डिवाइडेड बाय M। ऐसे फॉर्मूले आपको बनाने आना चाहिए। क्या बोले? हाँ हाँ, बाद में तेरी न्यूमेरिकल भी, राइट, वो बाद में देखते हैं। नाउ VD इज इक्वल टू, ये T को ऊपर ले लो, VD, राइट, VD ने द ड्रिफ्ट वेलोसिटी का नया फॉर्मूला देखो, स्मॉल E इंटू कैपिटल E इंटू T अपॉन M, कितने फॉर्मूले बनते जा रहे देखो। अभी मुझे इसको वोल्टेज में बनाना है, बना सकते हैं वोल्टेज में, कैसे बनाएंगे? E इज इक्वल टू V अपॉन D, कल में किया हमने, तो D के बजाय L लेना है, लेंथ है, लेंथ ऑफ द कंडक्टर, प्लेट नहीं है, तो यहाँ पे E का वैल्यू डालो V अपॉन D। अब ये देखो ये V थोड़ा स्मॉल लिखता हूँ, VD ड्रिफ्ट वेलोसिटी, क्योंकि वोल्टेज के लिए देखो वोल्टेज और वेलोसिटी के लिए सेम लेटर होता है V, तो ये स्मॉल V इज फॉर ड्रिफ्ट वेलोसिटी और ये E यानी कैपिटल V लिखता है, कैपिटल V इंटू T डिवाइडेड बाय M इंटू L। ये कैपिटल V यानी पोटेंशियल डिफरेंस, ऐसे फॉर्मूले आपको बनाना आना चाहिए तभी एंट्रेंस एग्जाम आप क्लियर हो सकते हैं, राइट। अभी भी तुमको ड्रिफ्ट वेलोसिटी इसमें निकालना है, करंट डेंसिटी में, उसका बड़ा एक्सप्रेशन है।